हमारी शॉप है रिपेयरिंग के हवाले से। मोबाइल का गिलास चेंज हो गया, पैनल चेंज हो गया, टूटे हुए गिलास लेके आए और बिल्कुल फ्रेश जैसे गिलास लेके जाएं, बिल्कुल फ्रेश गिलास लगवा के जाएं। मार्केट में आप गिलास चेंज करवाने जाएंगे आपको 1000-1500 ये रेट मिलेंगे। आप हमारे पास आए, आपको सिर्फ और सिर्फ 600 रुपए में गिलास चेंज करके देंगे, बिल्कुल फ्रेश गिलास फिटिंग के साथ। गिलास भाई जो काम कर रहे हैं, ये भाई रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं, यही गिलास चेंज वगैरह। बाकी जो हमारा हो गया जैक सिर्फ और सिर्फ 150 रुपए में चेंज हो जाएगा फिटिंग के साथ। जैक भी मौजूद है, जैक भी सारे मोबाइलों के चेंज हो जाएंगे। गिलास ही चेंज हो रहा है, भाई ने अभी इस पे फ्रेश गिलास लगाए नए पैनल। ये देखो उस पे अभी लोगो भी आ रहा है टेक्नो का, और अभी ये स्टार्ट हो रहा है। ये 600 रुपए से हो जाएगा। 600 रुपए में आपको नया गिलास हो जाएगा। और ये देखें अभी, ये देखें बिल्कुल ये स्टार्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं, इसका टच थोड़ा चेक करवाइएगा। ये देखें सारी आपको, ये देखें भाई, ये देखें ये अभी इस पे लगाया जा रहा है अभी। ये देखें, ये तो उनके बारे में बताइएगा। जी ये बैटरी हमारे पास ओप्पो, सैमसंग, वीवो कोई भी ओल्ड मॉडल है, उसकी सिर्फ और सिर्फ 1100 रुपए में फिटिंग के साथ आपको बैटरी मिल जाएगी। अच्छा जी आईफोन्स वगैरह की भी बैटरी है, ये 2000 रुपए में फिटिंग के साथ आपसे 2000 रुपए में। ये देखें भाई, ओरिजिनल बैटरी है। ये तमाम मोबाइल के छोटे जो स्पीकर होते हैं ना, छोटे मॉडलों के, सही है। ये वो है, वो भी आपको सिर्फ 100 रुपए में फिटिंग के साथ लगा के देंगे। ये आईफोन 7 से लेकर आईफोन 12 तक की आपको अच्छे रेट में अच्छी ओरिजिनल बैटरी आपको इंशाल्लाह फिटिंग के साथ मिल जाएंगी। यहाँ ये आईफोन एक्स की बैटरी है, सिर्फ और सिर्फ 2000 रुपए में फिटिंग के साथ। भाई ये ओजी ग्लास है हमारे पास, हर मॉडल के आपको अवेलेबल है। सिर्फ और सिर्फ 80 रुपए में आपको चेंज करके देंगे, बिल्कुल ओजी गिलास है ये। आपको सिर्फ और सिर्फ 80 रुपए में चेंज। ये आपको हमारे पास एयरपोर्ट्स प्रो 2 भी मिल जाएंगे, सेकंड जनरेशन, सिर्फ और सिर्फ 1100 रुपए में एक है। और अगर आप हमारी वीडियो देख के आ रहे हैं तो आपको 2000 रुपए में 2 भी दे देंगे। अस्सलाम भाईजान। वालेकुम सलाम भाईजान, सबसे पहले हमारे व्यूअर्स को अपने शॉप का नाम और एड्रेस बता दीजिएगा। शॉप का नाम हमारा है टेक फिक्स के नाम से हमारी शॉप है। और कहाँ पे है ये? जी तो भाईजान आप ये बता दिएगा कि आपकी शॉप किस हवाले से है और आपके पास क्या क्या होता है। हमारी शॉप पे आपको रिपेयरिंग का भी सब मिल जाएगा। रिपेयरिंग हमारा एड्रेस जो है मेन गुरु मंदिर चौक के सामने मेरठ कबाब है, उसी के ही बिल्कुल अपोजिट अनाया मोबाइल मार्केट है। आप अनाया मोबाइल मार्केट से अंदर आएंगे, गुरु मंदिर का एरिया कहलाता है। जी ये गुरु मंदिर का एरिया कहलाता है। ये गुरु मंदिर चुरंगी है। ये यहाँ पे बिल्कुल अपोजिट मेरठ कबाब के सामने अनाया मोबाइल मार्केट है। उधर ही दुकान में अंदर बता दी, उधर ही UG 130 करके शॉप है। आज देखिए यहाँ से जैसे आप अंदर जाएंगे सामने, देखिए यहाँ पे सिक्योरिटी के साथ काफी इंतजाम है यहाँ पे। ये रही शॉप, ये शॉप का नंबर है UG 130, टेक एंड फिक्स के नाम से शॉप है हमारी। और जी तो भाईजान आप बता दीजिएगा आपके शॉप पे क्या क्या होता है और किस हवाले से आपकी शॉप है। हमारी शॉप है रिपेयरिंग के हवाले से। मोबाइल का गिलास चेंज हो गया, पैनल चेंज हो गया, इस तरीके से टूटे हुए गिलास लेके आए और बिल्कुल फ्रेश जैसे गिलास लेके जाएं, बिल्कुल फ्रेश गिलास लगवा के जाएं, बिल्कुल फ्रेश। अच्छा, यानी कि टूटा हुआ गिलास हो मोबाइल का तो वो चेंज हो जाएगा। टूटा हुआ गिलास होगा मोबाइल का, वो चेंज हो जाएगा। हमारे पास माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सारी मशीनें हैं, गिलास पंचिंग की मशीन, गिलास चेंज वगैरह सब अल्हम्दुलिल्लाह तसल्ली बख्श काम होगा। ठीक है, तो क्या होता है, कितने का देते हैं? और मार्केट में और आपके मार्केट में आप गिलास चेंज करवाने जाएंगे आपको 1000-1500 ये रेट मिलेंगे। आप हमारे पास आए, आपको सिर्फ और सिर्फ 600 रुपए में गिलास चेंज करके देंगे, बिल्कुल फ्रेश गिलास फिटिंग के साथ। गिलास भी मिल जाएगा और चेंज भी गिलास भी मिल जाएगा और फिटिंग के साथ चेंज भी करके देंगे आपको। कितने में? सिर्फ 600 रुपए में। सिर्फ 600 रुपए में डील लगाई हुई। जैसे ये आपका मशीन होती है, थोड़ा बता दीजिए। जी ये हमारे पास मशीन होती है, पंचिंग मशीन कहलाती है ये। अच्छा, यस, ये देखें पंचिंग मशीन है। और ये भाई जो काम कर रहे हैं, ये भाई रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं, यही गिलास चेंज वगैरह, बाकी जो हमारा रिपेयरिंग के हवाले से काम है। अच्छा, हमारे यहाँ यही भाई चेंज करते हैं गिलास। जी यही भाई होते हैं, उमेर भाई। अच्छा, इसमें देखिए फॉल्ट आया हुआ है, देखिए भाई इसका रिपेयरिंग के हवाले से भी आपका काम होता है। जी रिपेयरिंग के हवाले से भी काम होता है। जैसे मोबाइल का जैक खराब हो गया है, जैक सिर्फ और सिर्फ 150 रुपए में चेंज हो जाएगा फिटिंग के साथ। 150 रुपए में जैक चेंज करके 150 रुपए में जैक चेंज करके देंगे किसी भी मोबाइल का फिटिंग के साथ। फिटिंग जी, तो इसके बारे में बता रहे थे आप, जैसे ये पूरी पट्टी चेंज करवानी है किसी को। जी ये पूरी पट्टी जो चेंज होगी वो सिर्फ 400 रुपए में ओरिजिनल फिटिंग के साथ चेंज हो जाएगी। जिसको जैक चेंज करवाना है, हमारे पास जैक भी मौजूद है, जैक भी सारे मोबाइलों के चेंज हो जाएंगे। अच्छा, जैक 150 रुपए में? सिर्फ 150 रुपए में जैक चेंज हो जाएंगे। देखिए भाई सारे मोबाइलों के इनके पास जैक पड़े और काफी क्वांटिटी में, आप इसे चेंज करवा सकते हैं सिर्फ 150 रुपए में। सिर्फ 150 रुपए में
जैक चेंज होगा और 400-450 रुपए में ओरिजिनल पट्टी के साथ आपको फिटिंग के साथ मिल जाएगा। ठीक है, इसके अलावा भी देखिए काफी इनके पास वैरायटी मौजूद है। और ये क्या चीज है, बैटरियां भी आपके पास? इसके अलावा हमारे पास बैटरियां भी आपको तमाम मॉडल की तमाम बैटरियां मिल जाएंगी। ये देखें बैटरीज की काफी। अच्छा ये देखें अभी ये गिलास पे ही काम हो रहा है? जी जी, ये गिलास ही चेंज हो रहा है। भाई ने अभी इस पे फ्रेश गिलास लगाया है नए पैनल पे। अच्छा ये देखें नए पे गिलास लगा दिया है। इसके बाद ये फिटिंग भी करेंगे तो वो भी आपको दिखाएंगे किस तरह फिट होता है, और उसके बाद ऑन करके भी आपको दिखाएंगे। ये देखें अभी भाई ये इस पे लगा रहे हैं। ये देखें भाई, ये देखें ये भी इस पे बैठाया जा रहा है इसको। अभी ये देखें टेक्नो का मोबाइल है और उस पर अभी लोगो भी आ रहा है टेक्नो का, और अभी ये स्टार्ट हो रहा है। ये देखें अभी ये ऑन हो गया है और आप इसका गिलास देख सकते हैं। ये इन्होंने चेंज किया। ये 600 रुपये से हो जाएगा। 600 रुपए में आपको नया गिलास हो जाएगा। ये बिल्कुल देखें नया भाई इनके गिलास। पास काफी सारे गिलास यहाँ टूटे हुए पड़े हुए हैं, सारे ये चेंज होने के लिए आए हैं। ये देखें किस तरह डैमेज है। और ये देखें अभी ये देखें बिल्कुल ये स्टार्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका टच है, थोड़ा चेक करवाइएगा। ये देखें सारे आपको चेक करवा रहे हैं, ये पूरा देख सकते हैं आप। ये इन्होंने चेंज किया है। इसके अलावा भी इनके पास काफ़ी जो है मोबाइल बनने के लिए और रिपेयरिंग के लिए आए हुए हैं, आप देख सकते हैं। इनके पास ये देखें गिलास के हवाले से ये मशीन भी मौजूद है। और ये देखें भाई, ये देखें ये अभी इस पर लगाया जा रहा है। अभी ये देखें अभी ये गिलास लगाया जा रहा है। ये इसको चेंज करने के लिए लगाया जा रहा है, क्या होगा जी? ये इसको सेपरेट करेंगे। जो आपका टूटा हुआ पुराना गिलास है वो इससे सेपरेट होगा कटिंग के जरिए। ठीक है, ये देखें इस पर मशीन ऑन हो चुकी है और उसको जो है ना मोबाइल। ये देखें आपके पास बैटरियाँ भी है तो उनके बारे में थोड़ा बताइएगा। जी जी, ये बैटरी हमारे पास ओप्पो, सैमसंग, वीवो कोई भी ओल्ड मॉडल है उसकी सिर्फ और सिर्फ 1100 रुपए में फिटिंग के साथ आपको बैटरी मिल जाएगी। अच्छा ये देखें भाई सारी बैटरियाँ इनके पास मौजूद है और ये फिट करके दे देंगे सिर्फ और सिर्फ आपको 1100 रुपए में। 1100 रुपए में आपको फिट करके दे देंगे सारी बैटरियाँ लगी। और न्यू होती है बैटरियाँ? जी जी, ये बिल्कुल न्यू और ओरिजिनल बैटरी है ये। अच्छा ये देखिए भाई न्यू बैटरीज हैं और सिर्फ आपको किसी मोबाइल में चाहिए जो आपको उन्होंने बताए कंपनियां, उनके आपको सिर्फ और सिर्फ 1100 में चेंज करके दे। इसके अलावा आपको आईफोन या इनके है कोई बैटरी? जी, आईफोन वगैरह की भी बैटरी है। ये आईफोन एक्स की बैटरी है। सिर्फ और सिर्फ 2000 रुपए में फिटिंग के साथ आपको मिलेगी। अच्छा, ओरिजिनल बैटरी है। खुलेगी? दिखा दिया, दिखाता मैं आपको दिखाता हूँ। ओरिजिनल बैटरी है फिटिंग के साथ सिर्फ और सिर्फ 2000 रुपए में। ये देखें भाई, ये देखें ओरिजिनल बैटरी है फिटिंग के साथ। कितने में? 2000 में। 2000 रुपए में। ये देखिए भाई 2000 में आपको आईफोन की बैटरी मिल जाएगी। उसके अलावा भी देखिए यहाँ पे हवावे और सारी दूसरी कंपनियां जो भी है इनके पास सारी अवेलेबल हैं जो आपको उन्होंने रेट। ये क्या चीज़ है थोड़ा ये बता दीजिएगा, इसका बता दीजिएगा। ये तमाम मोबाइल के छोटे जो स्पीकर होते हैं ना छोटे मॉडलों के, सही है, ये वो है। वो भी आपको सिर्फ 100 रुपए में फिटिंग के साथ लगा के देंगे। 100 रुपए में? 100 रुपए में फिटिंग के साथ। जबरदस्त भाई, ठीक है। ये देखिए आपको मोबाइल कहीं लगा के दे देंगे सिर्फ और सिर्फ 100 रुपए में। 100 रुपए में फिटिंग के साथ लगा के देंगे। ठीक है। अपनी दूसरी बैटरियां में निकाली ये? जी जी, ये आईफोन 7 से लेकर आईफोन 12 तक की आपको अच्छे रेट में अच्छी ओरिजिनल बैटरियां आपको इंशाल्लाह फिटिंग के साथ मिल जाएंगी यहाँ पे। अच्छा ये देखिए सारे आईफोन की बैटरी है, सब आपको ये भी मिल जाएंगी। जबरदस्त। ये देखिए भाई सारी चीजें आपको एक ही जगह। ये आईफोन एक्स की बैटरी है सिर्फ और सिर्फ 2000 रुपए में फिटिंग के साथ। अच्छा, अच्छी क्वालिटी वाली बैटरी है, ओरिजिनल बैटरी है। सिर्फ और सिर्फ 2000 रुपए में फिटिंग के साथ आपको पड़ेगी। जबरदस्त जबरदस्त भाई, ठीक है। ये ओजी ग्लास है हमारे पास, हर मॉडल के आपको अवेलेबल है। सिर्फ और सिर्फ 80 रुपए में आपको चेंज करके देंगे। बिल्कुल ओजी ग्लास है, ये प्रोडक्टर कहलाता है। 80 रुपए में। अच्छा किसी का भी हो दिखाइएगा, निकाल के दिखाइएगा। किसी का भी हो आपको सिर्फ और सिर्फ 80 रुपए में चेंज करके देंगे। ये देखिए भाई बिल्कुल न्यू ग्लास है। ये देखिए 80 रुपए में गिलास चेंज करवाएं। जी, सिर्फ 80 रुपए में गिलास। ये देखिए भाई जबरदस्त। ये देखिए भाई सिर्फ गिलास 80 रुपए में। कोई भी मॉडल हो आपके पास आप आ जाए बस। आपको हमारे पास एयरपोर्ट्स प्रो 2 भी मिल जाएंगे सेकंड जनरेशन। सिर्फ और सिर्फ 1100 रुपए में एक है। और अगर आप हमारी वीडियो देख के आ रहे हैं तो आपको 2000 रुपए में 2 भी दे देंगे भाई। ये ठीक है। ये देखिए भाई 2 के हवाले से 2000 रुपए में 2 भी दे देंगे। एयरपोर्ट्स प्रो 2 फाइन क्वालिटी, बेस्ट क्वालिटी, साफ सुथरे, नीट एंड क्लीन। ये देखें भाई, ये देखें इसमें आपको 6 ईयर टिप्स भी देखने को मिल जाती है। और ये आपका वो कैरी करने के लिए जो होता है वो है। और इसमें आपको एक C2C वाली केबल भी मिल जाती है। यानी कि एक लेते हैं तो 1100 में और 2 लेंगे तो 2000 में। यस यस, बिल्कुल। एक लेंगे तो 1100 रुपए में पड़ेगा। अगर आपको 2000 रुपए के आपको 2 मिल जाएंगे ये। ठीक है। ये देखिए भाई जबरदस्त। ये भाई अपना जो ना व्हाट्सएप का नंबर बता दिया। हमारे जो व्हाट्सएप का नंबर है 034133999793। ये हमारा व्हाट्सएप का नंबर है। ये आपको कॉल पे भी मिल जाएगा और व्हाट्सएप पे भी आपको नंबर मिल जाएगा हमारा। ठीक है भाई आप ये बताइएगा कि आपके पास मोबाइल के पैनल भी होते हैं? जी जी, हमारे पास सब मोबाइल के सब मॉडल के सारे पैनल्स अवेलेबल है। आप आए हमसे पैनल परचेज करें और आपको हम फ्री फिटिंग के साथ
पैनल आपको आपका लगा के देंगे नया। अच्छा, फिटिंग के कोई चार्ज नहीं, फ्री में लगा के कोई देंगे? चार्जेस नहीं है, फ्री में आपको पैनल फिट करके देंगे। बस आप आए खाली पैनल परचेज करें और आपको फ्री फिटिंग में आपको पैनल ये परचेज। देखें भाई, इनके पास जो है ना, आप वीडियो की रेफरेंस से आएंगे तो जो आप पैनल खरीदेंगे सिर्फ आपसे वही चार्ज लेंगे, फिटिंग के कोई चार्ज नहीं। जी, क्योंकि फिटिंग के कोई ज्यादातर चार्जेस नहीं होंगे। कहीं पे कोई 500 ले रहा होता है, कोई 1000 ले रहा होता है, लेकिन आपसे ये कोई चार्जेस नहीं लेंगे, फ्री में आपको पैनल लगा के देंगे। जी।